भाई आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि कैसे आप किसी भी एक ई कॉमर्स प्रोडक्ट के लिए एक वीडियो ऐड बना सकते हो फ्रॉम दिस टू दिस एंड इवन दिस। Mango drink tastes so real, like not artificial at all. ये जो आपने अभी अभी वीडियो देखी ये कम्प्लीटली AI से बनाई गई है और आज की इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको 5 स्टेप्स शेयर करूंगा जिनको अप्लाई करके मैंने भी अपनी एड्स के ROAS को 3x तक बूस्ट किया है। और ये सब मेरे तक नहीं है, ब्रांड लाइक रीबॉक, एडिडास एंड इवन मोर आर आल्सो यूजिंग दीज AI UGC एड स्ट्रेटेजी। ओके, तो सबसे पहले जो हमारा स्टेप है वो है स्क्रिप्टिंग का। तो स्क्रिप्टिंग के लिए हम यूज करेंगे ChatGPT और ChatGPT में जो हमने पहला प्रॉम्प्ट डालना है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक होगा, वहां से आप चैनल को ज्वाइन करके वहां से प्रॉम्प्ट को इजीली एक्सेस कर सकते हो।